अरे बाप रे 8 बज गए। जल्दी जल्दी चलो, आज तो दारू पीने जाना है। अरे यार जल्दी जल्दी में पेंट पहनना ही भूल गया। चलो जल्दी से दरवाजा लॉक कर देता हूँ। पिंटू ये क्या कर रहा है? चल दारू पीने जाना है। अरे भाई इतना सारा दारू, चल एक बोतल को घर पे ले जाते हैं। आज तो मजा आ जाने वाला है, जम के पार्टी करेंगे। अरे रुक रुक भाई, आज साइकिल तेरा भाई चलाएगा। आज तो जम के पियेंगे। हाँ आज तो मजा आ जाएगा। आगे देखने के लिए पार्ट 2 को देखें।